अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहित नवाज़ और मैं अब आपको बताने वाला हूँ स्ट्रॉबेरी। यहाँ पे स्ट्रॉबेरी का फूल है। ये स्ट्रॉबेरी के अंदर फूल बन के यहाँ स्ट्रॉबेरी बन जाती है। सो दिस स्ट्रॉबेरी, ये खूबसूरत से वाइट फूल है और बाद में जब ये ग्रो करते हैं तो ये मज़ेदार लाल लाल सी स्ट्रॉबेरी बन जाती है। ये फार्मिंग कौन सी है? ये फार्मिंग की बात की जाए तो ये एक नई मॉडल फार्मिंग है। इसको टनल फार्मिंग भी कहा जाता है। ये एक नई मॉडल फार्मिंग है।